फुल आवाज में जंबो टैग चलाऊं चाहे कि मेरा मुंह बंद था वैसे सारे दुकान में याद नहीं गया उसने क्या है क्या पता है मेरे मोबाइल ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਨੇ ਨਵਾਂ ਗਾਣਾ ਨਿਕਲਿਆ ਖਾਨ ਵੇ ਮੰਗੀ ਵੀ ਨੇ ਮਗੂ ਚਲਾਉਣੀ ਪਈ ਖਾਨ ਵੇ अभी तक खड़ी है हरा था ढेर खड़ी जी तो दोस्तों इसका जो है आपने देखा कि मैंने इसके अंदर जो है प्रोसेसर मैंने निकाला है और दूसरा प्रोसेसर दूसरी सर्किट से मैंने निकाल के इसके अंदर लगाया है। जी दोस्तों इसका ये प्रोसेसर ख़राब निकला और मैंने जो है इस सर्किट में से निकाल के इधर मैंने लगाया। तो दोस्तों इन दोनों की जो बाइसिंग है वो बिल्कुल ओके आ रही है और एक की जो है उसकी बाइसिंग के अंदर थोड़ी गड़बड़ है। तो इन दोनों की जो है बाइसिंग प्रोसेसर की तरफ से बिल्कुल ओके आ रही है और इसकी बाइसिंग जो है वो नहीं आ रही।
तो इसकी बाइसिंग ढूंढते हैं, कोई लैंड में डैमेज हो गई या कोई इसके अंदर बाइसिंग में एक सीरीज में रेजिस्टेंस लगी होती है। तो दोस्तों ये मैं भी आप दोस्तों को चेक करवाता हूँ। और इसके जो है आपने एक चीज़ चेक कर लेनी है दोस्तों, इसकी इस ग्रिप के ऊपर 5 वोल्ट होने चाहिए। इस ग्रिप पे 5 वोल्ट होंगे। एक सेंटर वाली जो है ये इसकी ग्राउंड होती है और एक साइड पे जो है इसका IR होता है और एक साइड पे 5 वोल्ट आते हैं। तो दोस्तों अगर आपके यहाँ पे 5 वोल्ट आ रहे हैं तो आप इस पे मेहनत करें, इसको रिपेयर करें। अगर यहाँ पे आपके 5 वोल्ट नहीं है तो आप समझ लें कि आपका प्रोसेसर ख़राब है। अगर आपके पास प्रोसेसर पड़ा है तो आप दोस्तों ये लेके इसको रिपेयर करें। सबसे पहले आपने जो है यहाँ पे इसके 5 वोल्ट चेक करने हैं। अगर 5 वोल्ट नहीं आ रहा है तो समझ लें कि आपका प्रोसेसर ख़राब है। तो मेरे जो है यहाँ पे दोस्तों 5 वोल्ट नहीं आ रहे थे, तो फिर मैंने दूसरी सर्किट में से देखा, उसके ऊपर यहाँ पे 5 वोल्ट बन रहे थे, तो वहाँ से मैंने ये प्रोसेसर निकाल के इधर लगाया। तो ये जो है मैं इसकी 12 वोल्ट सप्लाई लगा रहा हूँ जो सोलर प्लेट का कनेक्शन होता है दोस्तों। तो ये देखें दोस्तों, ये मैंने इसको सप्लाई लगा ली और ये देखें दोस्तों, ये जो है बैसिंग इसकी इस तरीके से आती है। इसकी 2 FAT की बैसिंग आ रही है और एक की जो है ये नहीं आ रही दोस्तों। तो ये भी मैं लगा के आप दोस्तों को जो है चेक करवा के दिखाता हूँ दोस्तों। तो तीसरी भी इसके अंदर मैं जो है ये LED लगाता हूँ और इसकी बाइसिंग चेक करता हूँ कि कोई रेजिस्टेंस का फॉल्ट है या कोई और फॉल्ट है, तो आप दोस्तों के साथ मैं शेयर करता हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं फिर। हमारी जो है रेजिस्टेंस ये वाली जो है ख़राब है, इसकी वैल्यूज़ जो है ये ठीक नहीं आ रही इसकी वैल्यू। ये देखें दोस्तों, इसकी वैल्यूज़ जो है इसके अंदर कोई गड़बड़ आ रही है।
कौन सी ये ख़राब थी और मैंने इसके अंदर जो है क्वार्टर वार्ड में लगा दी तो एसएमडी रेजिस्टेंस मेरे पास नहीं पड़ी थी। तो अभी इसको जो है चेक करेंगे दोस्तों। तो ये देखें दोस्तों, अभी इसकी जो है बाइसिंग नहीं बन रही थी तो अभी इसकी बाइसिंग आ रही दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये तीनों जो है एलईडी इसकी ग्लो कर रही है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देखें तो इस तरीके से इसकी बाइसिंग आती है। और अभी जो है तो देखें दोस्तों, ये कार्ड जो है हमारा बाइसिंग इसकी आ गई और इसके ऊपर जो है हम मोसफेट लगाएंगे।
वर्दी भी है। जी तो दोस्तों, ये जो है हमने इस कार्ड को चेक करने के लिए बनाए हुए हैं, तो इसके अंदर अभी भी कोई ना कोई प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से ये दोनों की जो है दो बल्बों की जो है बाइसिंग आ रही है, तो एक की जो है नहीं आ रही। ये देखिए दोस्तों, इन दोनों की है और इसकी जो है बाइसिंग नहीं आ रही। तो इस मॉसफेट के अंदर कोई ना कोई गड़बड़ अभी भी है, तो ये भी अभी हम चेक करते हैं दोस्तों। ये तो काम कर रहे हैं और ये जो है ये वाला काम नहीं कर रहा है। तो आपको दोस्तों अगर कोई कुछ समझ ना आए तो सीखना चाहते हैं तो आप दोस्तों कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करें, और मैं जो है फिर उस टॉपिक पे आगे आने वाली वीडियो उस टॉपिक पे मैं बनाऊंगा। खाली ब्रेक पे मार रहे थे। जी तो दोस्तों, ये मैंने रेजिस्टेंस 22 ओम की बाहर निकाली थी, इस वजह से जो है इसकी बैसिंग नहीं आ रही थी, तो ये वाला बल्ब जो है एक नहीं ग्लो कर रहा था। तो ये लेकिन दोस्तों अभी मैंने जो है इसके ऊपर LED लगाई तो बैसिंग जो है इसकी आ रही है, उधर काम कर रही है बैसिंग। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये वाला बल्ब जो है नहीं काम कर रहा है, तो इसको रिमूव करेंगे, फिर वो FATs के अंदर मॉसफेट लगाएंगे, तो फिर जो है ये काम बिल्कुल ओके करने लग जाएगी। मॉसफेट इसके अंदर मैंने लगा लिया और इसको जो है अभी वोल्टेज देके चेक करते हैं। देखें दोस्तों, अभी हमारे तीनों बल्ब जो है बिल्कुल ओके काम कर रहे हैं। अभी जो है इसके हम अंदर फैन लगा के फिर चेक करते हैं। ये देखें दोस्तों, ये बिल्कुल ओके हो गया। अभी जो है इसको फैन लगा के चेक करते हैं दोस्तों। ये वाला LED बनाने का तरीका जो है मैं आपको दोस्तों बता देता हूँ। ये मोटरसाइकिल की जो बल्ब होते हैं इशारे वाले, ये वो हैं दोस्तों। तो तीनों बल्ब को जो है एक साथ ज्वाइंट करके इसका जो बाहर वाला अर्थ है ये एक साथ जोड़ देना है दोस्तों। तो ये जो इसके करंट बचता है पॉजिटिव, तो यहाँ पे जो है आपने 3 वायरें लगा लेनी है दोस्तों। तो इस कार्ड के ऊपर जो है ब्लैक वाली वायर जो है वो हमने सेंटर में लगा लेनी है, और रेड कलर वाली वायर इस बल्ब पे और येलो कलर वाली इस साइड पे। तो
तीनों जो है इस तरीके से वायरें लगा लेनी है। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे चेक करेंगे तो बल्ब जो है ऐसे ग्लो होंगे। तो इस तरीके से ये वाली चिप को रिपेयर किया जाता है और चेक करने का ये बेहतरीन तरीका है। तो मैं अभी आपको दोस्तों फ़ैन लगा के चेक करवा के दिखाता हूँ। ये दोस्तों फ़ैन जो है इसके अंदर मैंने लगा लिया है और इसको जो है करंट दे के चेक करते हैं दोस्तों। इसको करंट मिल गया और ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये दोस्तों ये देखें ये चल गया, बिल्कुल ओके चल रहा है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं दोस्तों। ये तो दोस्तों ये इसी तरीके से जो है ऑन होता है। ये AC/DC फैन जो है इस तरीके से ऑन होता है, इसलिए ये झटके लगा के ऑन होता है। इसका बस फंक्शन ही ऐसा है। तो ये अभी इसका चक्कर बिल्कुल सीधे हो गए, ये बिल्कुल ओके काम कर रहा है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे यार आने वाली वीडियो आप दोस्तों को मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर दोस्तों अगली वीडियो में।